हेलो दोस्तों, ये देखिए 0.8 का एसी है। इसमें इस समय ये चल रहा है। कंप्रेसर बंद पड़ा अभी। और इसमें देखिए फ़ैन की आवाज़ आ रही है, फ़ैन मोटर की आवाज़ आ रही है, जिसमें कि तेल भी कस्टमर ने तेल भी पाया है, पर इसमें तेल पाने के बाद भी इसमें फ़ैन की आवाज़ बहुत तेज़ आ रही है। ठीक है दोस्तों, अब ये इसे हमें खोलना पड़ेगा सारा, तब जाके ये इसकी मोटर में बुश शाफ्ट या तो बुश शाफ्ट ख़राब हो गए हैं, हो सकता है, तो चेक करेंगे इसके बाद। तो दोस्तों ये पूरी देखिए, सारी बॉडी खोल के तब जाके ये फ़ैन मोटर निकलेगी। हाँ जी दोस्तों, तो ये मोटर हमने फ़ैन मोटर एयर कंडीशन की इसकी निकाल ली है। पहले तो उसमें पता ही नहीं लग रहा था कि कहाँ से ये खुलेगा। तो दोस्तों इसमें ये देखिए, तो फर्स्ट टाइम इसको ही खोल रहे थे। हायर कंपनी का है ये, ठीक है जी। विंडो एसी 0.8 का। तो इसके साइड में जो नट लगे हुए थे वो हमने खोले, और ऊपर जो नट लगे तो वो खोले। उसके बाद हमने इसको तो ऊपर की तरफ प्रेस किया, तो ये देखिए ये कॉइल बाहर आई, तब जाके हमने इसमें से पहले इसका लॉक निकाला है। ये देखिए फ़ैन मोटर ब्लोअर का, फिर उसकी फ़ैन मोटर का लॉक निकाल के, और इसमें 4 पेंच लगे हुए थे, तो उनको रिमूव करने के बाद तो अब ये मोटर निकालिए। मोटर में क्या हुआ, मोटर में जो इसमें जो लगे उसमें बेरिंग लगे हुए थे, ये देखिए। तो उसका एक बेरिंग दिक्कत दे रहा था, तो वो अभी हम दोबारा से उसमें एक बेरिंग है उसमें नया बेरिंग पाएंगे, और बेरिंग पा के इसको दोबारा फिट करके चला के देखते हैं, क्योंकि उसमें बेरिंग में आवाज़ आ रही थी। ठीक है दोस्तों, ये देखिए ये कॉइल भी हमें सारी पीछे करके निकाली है। ये सारी निकाल के पीछे करके तब जाके इसकी फ़ैन मोटर निकली है। ठीक है दोस्तों, ये छोटी सी वीडियो थी जो मैंने शेयर करी है, किस्म शेयर की है, जो इस समय मैंने बनाई है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। दोस्तों ये देखिए, दोबारा से मैंने मोटर ये दोबारा फिट कर दी है। इसमें बेरिंग ख़राब हो गया था, जिसकी वजह से इसमें आवाज़ आ रही थी। अब ये चल रही है, देखिए बिल्कुल भी साउंड नहीं है। ठीक है दोस्तों, अभी कंप्रेसर ऑन नहीं हुआ है। तो इसमें बेरिंग की समस्या थी, तो इसको सारा खोलना पड़ा था हमें। खोल के तब जाके इसमें बेरिंग निकाला पुराना, और बेरिंग नंबर था 608Z। ठीक है जी, बेरिंग दिखा देता हूँ मैं आपको कौन सा बेरिंग था। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बेरिंग था। इसमें जो मोटर लगी हुई है इसमें दिक्कत दे रहा था, ये प्रॉपर घूम नहीं रहा था, जिसकी वजह से ये थोड़ी देर में चलने के बाद रुक जाता था। तो फ्रेंड्स अब ये स्मूथ चल रही है मोटर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। धन्यवाद।